जैसे कि आप देख रहे हैं कि मौसम चेंज हो रहा है। जब मौसम चेंज हो तो बच्चों को सर्दी जुकाम और कफ़िंग की प्रॉब्लम सबसे ज़्यादा होती है। तो इसके लिए एक सिंपल एंड सोबर तरीका यही है कि आप एक सिलवट्टे पर जायफल है, ये जायफल है, जायफल को आप घिसिए इस तरह से हल्की सी क्वांटिटी में। अगर आपका बच्चा 6 महीने से ऊपर का है तो थोड़ा सा सिर्फ चटाने के माफिक आपको इसको घिसना है। देखिए जैसे जैसे मैं इसको घिस रही हूँ तो इसका पेस्ट बन रहा है। इस पेस्ट को उठाना है और इस हनी के साथ, कोई भी हनी जो आपके पास हो, इस जायफल के पेस्ट को हनी के साथ मिक्सअप करना है। इससे अपने बच्चे को एक बार दिन में या सप्ताह में 2 बार आप दे सकते हैं। इससे क्या होगा, उसके बच्चे की अगर कफ़िंग की प्रॉब्लम होगी या किसी भी तरह से कफ जमा होगा या खांसी की दिक्कत होगी तो इससे काफ़ी रिलीफ मिलता है।